अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज की वीडियो में मैं आपको अपने नए पैरट्स दिखाने वाला हूँ। ये देखिए, हमने जो पहले पैरट्स लिए थे ये वो वाइट थी और एक ग्रीन था। हमने ग्रीन सेल करके ये येलो और ये ब्लू लिया है। ये देखें, ये देखें। और हमारे जो चिक्स थे मैंने आपको बताया था, मैंने सेल कर दिए। यहाँ होते थे वो। और आजकल बहुत ज़्यादा बारिशें चल रही हैं। ये देखें, हर तरफ बारिश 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 हो रही है। देखें, बारिशें हो रही हैं बहुत ज़्यादा। अभी अंदर चलते हैं। और ये देखें, ये पैरट्स अभी मैं इनको भी सेल करके फिंचेस लाऊंगा। ये केज देख लें पूरा, ये रेडी करके फिंचेस लेके आऊँगा मैं। ये देख लें, ये तीन है ये। और आज जो है मैंने आपको अपने पैरट्स दिखाए और अभी इनका जो है खाना पानी चेंज करते हैं। पहले नेट बंद कर देते हैं वरना ये उड़ जाएंगे। इनका ये मैंने वाटर कल चेंज किया था, इन्होंने फिर गंदा कर दिया। और ये इनका बाजरा है जो नया डालना है। तो गाइस, अभी हमने इनका खाना पानी चेंज कर दिया है। अभी इनके जो है अंदर रख देते हैं केज में। अभी मैंने इनका नया खाना पानी रखा है। अभी ये आके जो है खा लेंगे। ये रेड आइज है फीमेल, ये भी रेड आइज फीमेल है और ये भी रेड आइज फीमेल है। ये मेल रेड आइज नहीं है। और अभी मैं आपको बाहर चल के बाहर का मौसम दिखाता हूँ। तो गाइस, ये देखें बाहर का मौसम सामने। बारिश भी हो रही है, यहाँ पे सारा पानी पानी हो रहा है। ये देखें, ये